छत्तीसगढ़ का एक ऐसा वाटरफॉल जो इन छोटे छोटे गांव और घने जंगलों के बीच बहता है। मैं बात कर रहा हूँ मलाजकुदुम वाटरफॉल की। जितना ये ब्यूटीफुल ये वाटरफॉल दिखने में, उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल इस जगह पर पहुंचना था। ये बड़े बड़े फिसलते चट्टान और इनके बीच से बहता पानी हमें हर कदम पर रोकता रहता था। सच में इस जगह पर पहुंचना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। अब इस वीडियो को ख़त्म करने का समय आ गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और अपना बेस्ट पार्ट कमेंट करना इस वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।